Hello everyone. So let us continue this series of previous year questions with topic discussion. And as we all know कि most important thing क्या होती है ना किसी भी exam में या किसी भी life के phase में successful होने की is consistency. So let us be consistent in this series. मैं consistent रहता हूँ videos बनाने में and you just stay consistent with me in solving the question and discussing the topics. Okay. So this is the fourth question which came in NEET PG 2021. The question read as, a 18-year-old male came with feeble femoral pulse and upper limb BP of 186 by 90. Chest X-ray showed notching of ribs. What is the most likely diagnosis? Option one is coarctation of aorta. Option second is AST. C is PDA and D is bicuspid aortic wall. So there is a clue that the patient is having feeble femoral pulses. Okay, that means lower limb BP is low. With upper limb BP of 186 by 90, that is upper limb BP is high, and chest X-ray is showing notching of ribs. So that all these things points towards coarctation of aorta. Why? Because in coarctation of aorta, there is narrowing at the junction of arch of aorta and descending aorta. Okay, so lower limb filling, blood filling is low, so lower limb BP is low, and also just to compensate, there are collateral formation in intercostal arteries leading to notching of ribs. Okay. So let us first discuss what is the normal relationship between upper limb and lower limb BP. होता क्या है कि अपर लिम बीपी एंड लोअर लिम बीपी में लोअर लिम बीपी एसबीपी इज जनरली मोर देन अपर लिम बीपी एसबीपी बट डिफरेंस इज नॉर्मली लेस देन 20. While what happens in coarctation of aorta is upper limb BP is more than lower limb BP because of decreased filling in lower limb arteries. Suppose lower limb BP upper limb BP से ज्यादा है and difference is more than 20, then it can be seen in aortic regurgitation, which is known as Hill's sign. Clear? Now let us discuss about coarctation of aorta. तो एज वी ऑल नो कॉक्टेशन aorta में हो क्या रहा है, देयर इज नैरोइंग एट द जंक्शन ऑफ आर्च ऑफ aorta एंड डिसेंडिंग aorta. दिस नैरोइंग कैन बी प्रीडक्टल पोस्टडक्टल, दैट इज जहां पे डक्टस आर्टरस से अटैच हो रहा है उसके बाद भी हो सकती है, उससे पहले भी हो सकती है, बट मोर कॉमन इज पोस्टडक्टल. पेशेंट को क्लिनिकल फीचर्स क्या होंगे? वन इज लोअर लिम फिलिंग कम हो रही है, तो लोअर लिम में क्लॉडिकेशन हो सकता है, पेन वाइल वॉकिंग. अपर लिम का बीपी बहुत ज्यादा है तो उसकी वजह से स्ट्रोक हो सकता है पेशेंट को, एडीएचए हो सकता है पेशेंट को, हार्ट फेलियर में जा सकता है पेशेंट. ईसीजी में क्या मिलेगा? एलवीएच. एक्सरे में क्या मिलेगा? वन इज कोलेटरल्स की वजह से रिब नॉचिंग, अदर इज वी कैन हैव दिस इन्वर्टेड थ्री साइन बिकॉज ऑफ दिस नैरोइंग एट द जंक्शन ऑफ आर्च ऑफ aorta एंड डिसेंडिंग aorta. नाउ हाउ कैन वी ट्रीट कॉक्टेशन ऑफ aorta? वी नॉर्मली डू डायलिटेशन, एंड अगर हमें लगता है कि डायलिटेशन अच्छे से नहीं हो पाए देन वी कैन गो फॉर स्टेंटिंग. क्लियर? Now let us discuss other options as well. One option is AST. So AST, as we all know, is atrial septal defect. AST का पेशेंट कैसे प्रेजेंट करेगा? मोस्टली AST का पेशेंट्स में क्या होता है, इंक्रीज्ड पल्मोनरी ब्लड फ्लो हो रहा है, तो एक तो बचपन में देयर इज अ हिस्ट्री ऑफ रिपीटेड पल्मोनरी इन्फेक्शंस, एंड पेशेंट जो हार्ट फेलियर में प्रेजेंट करेगा मोस्टली एट द एज ऑफ 40. ओके, ऑल्सो ईसीजी में क्या मिलेगा? इन ईसीजी देर वुड बी आरबीबीपी और राइट एक्सिस डिविजन बिकॉज ऑफ लेफ्ट टू राइट शंटिंग. एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ एएसटी? वी हैव फोर टाइप्स ऑफ एएसटी. वन इज ऑस्टियम सेकेंडम एएसटी, ऑस्टियम प्राइमम एएसटी, साइनस विनोसस एएसटी एंड कोरोनरी साइनस एएसटी.
Out of them, ostium secundum is most common. Clear? Now, third option is PDMA. So PDMA, one thing is that there would be a machinery murmur or continuous murmur. Again, patient would present with increased pulmonary infections. एंड पीडीए के लिए एक वन इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि पीडीए के पेशेंट को जब भी रिवर्सल ऑफ शंट होगा, डेट इज आइजनमेंगर होगा, देन देयर विल बी रिवर्स देयर विल बी साइनोसिस इन लोअर लिम्ब एंड अपर लिम्ब विल नॉट बी साइनोस्ड. ओके, सो दिस इज नोन एज रिवर्सिबल, सॉरी, पैराडॉक्सिकल साइनोसिस एंड क्लबिंग. क्लियर? फोर्थ ऑप्शन इज बाइकस्पिड aortic वॉल. पैराडॉक्सिकल और डिफरेंशियल, तो डिफरेंशियल साइनोसिस और क्लबिंग. फोर्थ ऑप्शन इज बाइकस्पिड aortic वॉल. सो बाइकस्पिड aortic वॉल में क्या होता है नॉर्मली? नॉर्मल aortic वॉल इज अ ट्राइकस्पिड वॉल. ओके, तो नॉर्मली हमारे aortic वॉल में सिर्फ थ्री कस्प होते हैं, बट इन बाइकस्पिड aortic वॉल में क्या होता है, इट इज अ कंजेनाइटल हार्ट डिजीज जिसमें दो कस्प होते हैं इन aortic वॉल. दो कस्प होंगे तो क्या होगा, स्टेनोसिस होगा. सो बाइकस्पिड aortic वॉल मोस्टली प्रेजेंट एज aortic स्टेनोसिस देन aortic रिग्रेजिटेशन. एंड बाइकस्पिड aortic वॉल इज द मोस्ट कॉमन कंजेनाइटल हार्ट डिजीज, बट मोस्टली ऑप्शंस में ये नहीं होता. सो After bicuspid aortic wall, the most common congenital heart disease is VST. Okay, so most common congenital heart disease is bicuspid aortic wall, followed by VST. All the best, guys. We'll see you in next class.